So talking about, watching series or keeping yourself busy, what are the things you're doing during the lockdown? Things that are keeping me busy? Yeah. Okay, I'll be very honest with you. Things that are keeping me busy in this lockdown are working out. I jog a little in my colony. So how's this entire phase, shooting from home? How difficult or easy or how fun it is? It is very difficult to do it all by yourself, to see the lighting, to see the angles, to give cues, action, cut, sab kuch khud. It's pretty difficult, but it was actually fun when we started. It was fun, but then we got into the technical aspects of it and it is little hectic, but thanks to our director, he helps a lot. And how's life post Ishq Baaz and Dil Bole Oberoi? Life was going very, still going pretty good, and we became famous from that show. We earned good money from that show. Yes. So it was going really well. And what kind of offers now you're getting because of Ishq Baaz? Because it was one of the popular shows. So has life changed in that area, aspect? Okay, so frankly speaking, I don't fit into each and every category of heroes. And usually if you see a daily soap hero, I don't fit in that. I have a very particular face structure. I can only do a role, a guy who is very rich, who is from a very good background. So I did not get that many offers, but I did get many. Not that many, but a few. But budget was not good. Sometimes the storyline was not good. Sometimes there were two heroes in the So you have limitations, you have your limitations, like I have my limitations as an actor, as a human being. But you know, many actors are open to bold scenes, kissing scenes. So, you are not fine with it right now? Yeah, I'm not fine with it right now. Right now, I was hoping that I'll do a daily show, another daily show. But I was lucky that I got a call from them and I did a show for them. I'm doing a show for them. So, yeah. Talking about your rapport, you guys, you know, aap ki Nakul ki aur Kunal ki bonding bahut great thi. Jaise aap log on screen थे इतने अच्छे दोस्त और सॉरी भाई उस तरीके की सेम केमिस्ट्री आप लोगों की ऑफ स्क्रीन भी थी. हाउ मच कनेक्टेड आर यू गाइस राइट नाउ ड्यूरिंग द लॉकडाउन? अभी भी हम उतने ही कनेक्टेड है, अभी भी हमारी बात होती है, वीडियो कॉल्स करते हैं. नकुल भाई तो मिलने भी आए थे घर के नीचे जब इनिशियल लॉकडाउन स्टेज थी. तो यार हमारी बॉन्डिंग अभी तक है और मुझे लग रहा है हमेशा रहेगी. क्या वो बात थी जो आप लोगों के यू नो क्लिक कर गई और यू गाइस आर स्टिल such close friends? Actually, अगर देखा जाए तो हम तीनों के भाई नहीं हैं. अच्छा, okay. और order बिल्कुल सही है, सबसे छोटा मैं मुझसे elder कुनाल and नकुल भाई उससे elder, तो I think वो चीज़ click कर गई. तो हमारी bonding काफी अच्छी है, plus starting में scenes काफी थे और scenes को थोड़ा real दिखाने के चक्कर में वो brother वाला feel लाना बहुत जरूरी था, तो वो चीज़ click कर गई और actually हम भाई टाइप्स हो गए. लिनेश, जैसे आपने अभी कहा थोड़ी देर पहले कि मैं टिपिकल डेली सोप एक्टर के क्राइटेरिया में फिट नहीं बैठता, तो क्या आपको लगता है कि वो कभी एक वो लिमिटेशंस कभी एक तरीके का दायरा सेट कर देते हैं आपको कि आपको इसी तरीके के रोल्स ऑफर होंगे और यू नो आप स्टीरियोटाइप हो जाओगे, कभी ऐसा लगता है माइंड में? ऐसा मुझे पहले लगता नहीं था, बट मैंने एक साल बिल्कुल काम नहीं किया, तो हाँ फिर मुझे लगा कि हाँ स्टीरियोटाइप हो जाता है. एक पर्टिकुलर लुक
आपकी आप खुद नहीं, पर हाँ सामने वाला आपको उसी लुक से देखते हैं। और जब डेली शो की कास्टिंग होती है तो उनके दिमाग में पर्टिकुलर एक कैरेक्टर होता है, पर्टिकुलर एक वीक होता है, पर्टिकुलर लुक होता है। एक्टिंग वो आई थिंक सेकेंडरी है उनके लिए। उनके लिए फर्स्ट कैरेक्टर मैच होना चाहिए, लुक्स मैच होने चाहिए, स्ट्रक्चर मैच होना चाहिए। आई थिंक उनके कॉस्ट्यूम्स उनपे उस कैरेक्टर पे अच्छे लगने चाहिए, ये सब पहले है उनके लिए, और एक्टिंग उनके लिए सेकेंडरी है। वेब में ऐसा नहीं है, वेब में थोड़ा फ्री हैंड है, थोड़ा फ्रीडम है कैरेक्टर्स को एक्सप्लोर करने की। वेब में बहुत फ्रीडम ऑफ लैंग्वेज है, फ्रीडम मैं एक्चुअली फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन भी बोलूंगा, काफी ज्यादा फ्रीडम है वेब में। डेली सोच स्ट्रिक्ट है, उसकी ऑडियंस अलग है, उसकी ऑडियंस अलग है। तो वेब इज मच बेटर आई थिंक, वेब इज मच बेटर। तो आप जैसे आपने कहा कि आप एक साल यू नो टेलीविजन से दूर रहे, आपने काम नहीं किया, तो कभी एज एन एक्टर वो इनसिक्योरिटी भी क्रीप इन करती है कि व्हाट इफ आई एम नॉट सीन ऑन टेलीविजन, आई माइट नॉट गेट रोल्स एंड आई माइट नॉट गेट प्रोजेक्ट्स, क्योंकि ऐसे कहा जाता है व्हेन यू आर आउट ऑफ साइट आउट ऑफ माइंड इंडस्ट्री में। सो कभी वो इनसिक्योरिटी क्रीप इन हुई? वो क्रीप इन तब होती अगर मुझे कॉल्स नहीं आ रहे होते ऑडिशन के लुक टेस्ट के। मैंने काफी ऑडिशन दिए, मैंने काफी लुक टेस्ट किए, पर कुछ मैच नहीं हो पाया, कभी बजट मैच नहीं हो पाया। तो हाँ, वो एक साल में वो फीलिंग नहीं आई, पर वो आ सकती थी अगर कहीं से कॉल नहीं आता या ऐसा कुछ हो रहा था। एंड टॉकिंग अबाउट जर्नी, अगर आपकी करियर की बात करें, हाउ हैज इट बीन, अ स्मूथ वन या काफी स्ट्रगल रहा है? हाउ इज इट ऑल स्टार्टेड? It started, actually मैंने B.Tech किया, मैं Bachelor's in Technology in Electronics and Communication. So I came to Mumbai in 2014, I think. मेरा बॉम्बे में पहले ऑडिशन ही मेरा पहला शो था, सुहानी सी एक लड़की, it was on Star. Yeah. And 2016 में इसका ऑडिशन भी नहीं दिया था मैंने, मैं कबूल है के ले गया हुआ था, तो वहाँ पे मुझे गुल मैम ने देखा एंड सीधे कास्ट कर लिया। मेरा स्ट्रगल आई थिंक ये लास्ट ईयर था। ओके, सो आपने बेसिकली काम करने के बाद आपका स्ट्रगल शुरू हुआ। हां, सो दैट वे यू कंसीडर योरसेल्फ लकी कि आपको ज्यादा एंटर करने के टाइम पे मेहनत नहीं करनी पड़ी, जैसे लोग सालों साल स्ट्रगल करते हैं। वेरी लकी। And how supportive your family has been? क्योंकि usually जब आप एक already एक तरह की पढ़ाई करते हो तो parents चाहते हैं कि you know acting industry ऐसी है जो बहुत uncertain है, unpredictable है, तो parents हमेशा चाहते हैं कि यार मेरे बच्चे को ऐसी job लगे जहाँ से income आती रहे और एक you know एक अच्छा सा career हो, secure career हो, उस के बारे में बताइए। तो आपकी बिल्कुल सही है, और ये सबका सोचना भी है कि ये इंडस्ट्री काफी अनसर्टन है, यहाँ पे कुछ सर्टेनिटी नहीं है। तो उस टाइम पे इश्यूज हुए थे थोड़े से, क्योंकि मैंने बीटेक किया था, उसके बाद एमबीए का प्लान था, तो मैंने उन्हें मनाया, वो मान के काफी सपोर्टिव थे। पर अब मैं ये बोलना चाहूंगा कि अगर आप आज के हालात देखो तो वी आर अर्निंग राइट, एंड many of them are not right, so uncertainty is in our line mein nahi, it is in everything except the government sector. But agar aap wahan pe bhi dekho, yahan pe jitna tv wale famous actors movie wale jitna I think 2-3 months mein banate hain, government sector I think 2-3 saal mein bhi utna nahi kar pata. Right. I'm talking about the actors which are getting paid a hefty amount. So, मुझे ऐसा लगता है कि ये इंडस्ट्री ज़्यादा अच्छी है। Short term ही सही। Short term किसके लिए होगा? I think जो acting को serious नहीं लेगा, जो अपने scenes को serious नहीं लेगा, जो time को serious नहीं लेगा, ये काम को seriously नहीं लेगा। काम को serious नहीं लेगा। ये industry उन लोगों के लिए uncertain है। जिन लोगों के लिए जो लोग अब हर चीज को सीरियसली लेंगे उनके लिए कुछ भी अनसर्टन नहीं है। राइट, बिल्कुल। लेकिन एक बात और अभी उठकर आई है, स्पेशली लॉकडाउन शुरू होने के बाद, देयर आर लॉट ऑफ एक्टर्स हु हैव कम फॉरवर्ड एंड सेड कि उनके प्रोडक्शन हाउसेस ने उनको पे नहीं किया है, एंड देन दिस
यू नो 3 months का जो ग्रेस पीरियड है फॉर पेमेंट इट इज नॉट राइट, क्योंकि काफी एक्टर्स के कॉल्स उठाने प्रोड्यूसर्स ने बंद किए हैं काम करवाने के बाद एंड पेमेंट क्लियर नहीं हो रहा है. ऐसे टाइम पे एज एन एक्टर बीइंग पार्ट ऑफ द इंडस्ट्री आपका ओपिनियन क्या है, व्हाट इज योर टेक? मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले मैंने जिन प्रोडक्शन हाउसेस के साथ काम किया पैनोरमा एंड फोर लाइन, उन्होंने कभी पेमेंट डिले की नहीं है. 2-3 महीना से वो दूर की बात है, उनके चेक पहले ही आ जाते थे. एंड थर्डली आप जिनकी बात कर रहे हैं मैं जानता हूँ जो अभी प्रोडक्शन हाउस का इशू हुआ है, कुछ 3 महीना नहीं उनका डिले ज्यादा था. राइट, सिर्फ ये मैं लेकिन ये एक प्रोडक्शन हाउस की बात नहीं कर रही हूँ, ये तो एक प्रोडक्शन हाउस सामने आया है एक्टर्स, लेकिन देयर आर मेनी एक्टर्स. मैं अपने पॉइंट पे आ रहा हूँ जी. जैसे आपकी पेमेंट फर्स्ट मंथ डिले हो डोंट कम ऑन द सेट, राइट, डोंट शूट फॉर देम. If you have done that, if you continue doing that for 7-8 months, then don't crib about it. You gave them a free hand, right? Right. You gave them a free hand. You should have stopped them in the first month itself. Right. You went to shoot, you did everything, and now you're cribbing. That is wrong. Agar mere saath aisa hoga, main sochte hi nahi jaunga. Agar first month delay hua, aap pehle mera pehle mahine ka paisa do, to main aata. Ji. तो ये बात. लेकिन दूसरे एक्टर्स के लिए क्या कहेंगे आप, जो दूसरे एक्टर्स हैं जिन्होंने काम किया, जैसे सोनल हैं या फिर वैष्णवी हैं, देयर आर मेनी पीपल. फ्रैंकली स्पीकिंग यहाँ इस इंडस्ट्री का जब पैसा अटकता है इट इज वेरी डिफिकल्ट कि आपको वापस मिले. वो बैंकरप्टसी शो कर देंगे और आपकी पेमेंट या तो आपको 20% मिलेगा या तो आपको 40% मिलेगा, 50-60 तक तो बात ही नहीं करता. तो अब ऑब्वियसली एज एन एक्टर मुझे उन सब एक्टर्स के लिए भी बुरा लगेगा क्योंकि मैं नहीं चाहूंगा कि कल को मेरे साथ रहता है. लेकिन अगर मैं उस जगह पे होता मैं फर्स्ट मंथ ही नहीं जाता. राइट. तो अब मैं मुझे बुरा भी लग रहा है पर मुझे पता है कि शायद कुछ ना हो. राइट. अच्छा लगा मेरे को भी ये करके सीजन 1 जो हम कर रहे हैं, मैं चाहूंगा कि मैं वेब में कुछ करूं. और यू नो व्हाट इज द बेस्ट पार्ट ऑफ वेब, वेब में कोई हीरो नहीं होता, वेब में कोई हीरोइन नहीं होती, वेब में टीम होती. एंड आई थिंक मैं एक टीम का पार्ट बनना चाहूंगा जहां पे मुझे मौका मिले कुछ आउटस्टैंडिंग करने का. अगर आपको एक ही लाइन में खड़ा किया जाए 5 लोगों को तो आप आउटशाइन कर सकते हो, आप परफॉर्मेंस के बेसिस पे आउटस्टैंड कर सकते हो. लेकिन आपके आपको पहला हीरो है क्योंकि आपको यू नो कॉमेडी कम्स टू यू नेचुरली, आपकी कॉमिक टाइमिंग भी बहुत अच्छी है. So do you want to explore that genre also? वो उस genre में और कुछ अच्छा करना चाहोगे आप? मैं देखो मैं सच बात बताऊं तो मैं personally करना चाहूंगा क्योंकि हर कोई वो काम करना चाहेगा जो naturally होगा, जो easy लगेगा. और funny करना is not something कि मुझे set पे जाना है web के और मुझे सोचना है यार मुझे अभी intense करना है, मुझे sad songs सुनने, मुझे in mood के अंदर आने. करना चाहूंगा आपने अभी कहा कि यू नो नेहा हैज बीन सपोर्टिंग यू इन शूटिंग एंड ऑल, तो आपके पहले उनके साथ यू नो लिंकअप रूमर्स वगैरह आ चुके हैं. So on that front, what you want to say? क्या उन चीजों की वजह से कभी friendship खराब होती है?
थैंक गॉड हमारी फ्रेंडशिप कभी खराब नहीं हुई सब चीजों की वजह से, क्योंकि हम हमेशा से ही बहुत अच्छे दोस्त हैं और हम अभी भी बहुत अच्छे दोस्त हैं। और लिंकअप्स तो आपको पता ही, वैसे ही कर देते हैं, कोई किसी का ऑपोजिट में होगा, कास्ट हो जाए तो लिंकअप्स हो जाते हैं। तो हम हमारी हमारी फ्रेंडशिप को भी सबसे फायदा फर्क पड़ा ही नहीं, तो फर्क पड़ा ही नहीं। बट घर पे किस तरीके का रिएक्शन रहता है बेसिकली व्हेन यू आर नॉट पार्ट ऑफ दिस इंडस्ट्री, जैसे आपका आपके फैमिली से कोई इस प्रोफेशन में ना रहे, टू मेक देम अंडरस्टैंड थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, तो जब वो ऐसे रिपोर्ट्स पढ़ते हैं फैमिली मेंबर्स, उनका क्या रिएक्शन होता है? कुछ नहीं होता, मम्मी का तो फोन आता है सुबह सुबह, बेटा क्या है सब, क्या बता तो देते, तो मम्मा को बताते हैं, मम्मा ये रूमर है, असली होगा तो मैं आपको सामने से करके बताऊंगा, वीडियो कॉल करवा दूंगा साथ बेटा। तो अभी फिलहाल लीनेश इज सिंगल? यस यस। एंड रेडी टू मिंगल? नहीं, आई एम रेडी टू वर्क एक्चुअली। ओके, यू वांट टू फोकस ऑन वर्क राइट नाउ? यस। व्हाट अबाउट रियलिटी शोज? Any reality show that you would love to be part of on TV? Khatron Ke Khiladi. Okay, why? Challenging hai. And not, why not Big Boss? यार देखो मैं आपको सच बात बोलता हूँ, ऑफेंसिव हो सकती है कुछ लोगों के लिए, पर एक प्लेटफॉर्म होता है जहां पे आप अपने आप को टेस्ट कर सकते हो, एक प्लेटफॉर्म होता है जहां पे आप करियर रिवाइव करते हो। तो आई थिंक आई प्रेफर प्लेटफॉर्म जहां मैं अपनी फिजिकलिटी मेंटालिटी और बहुत सारी चीजें टेस्ट करूं। दैट इज खतरों के खिलाड़ी। दैट इज खतरों के खिलाड़ी। मैं अभी करियर बना ही नहीं है, उसको रिवाइव करने के लिए कहां जाऊं? ओके, सो यू थिंक कि बिग बॉस कहीं ना कहीं एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपका करियर अगर डूबता रहे तो आप रिवाइव कर सकते हो? आप रिवाइव कर सकते हो, प्लस आपको फेम मिलती है। अब फेम भी ऐसी नहीं है, फेम आप कहाँ तक लेके जा सकते हो बिग बॉस? बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, पर अगर मैं आपसे भी पूछूं कि इससे पहले के 6 विनर्स बता दो, तो आई थिंक आपको भी पता नहीं होगा वो 6 कहाँ पे हैं आज। तो आप समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ, प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है। बट लेकिन कुछ लोगों के लिए बहुत अच्छा किया है, जैसे हिना खान को आप देख लीजिए, she was not a winner but she is doing fab. Sunny Leone ko aap dekh lijiye, kya baat kar rahe ho, 6 saal wo Hina Khan was doing well pehle se, yeah, but Big Boss ke baad unka career 360 degree change ho gaya. Exactly. To agar aap, main Hina Khan ji ki baat karna chahunga, aap agar dekhoge to unhone pehle bahut acha kiya tha, fir beech mein thodi stagnancy aa gayi thi, and fir 360 career revive. But pehle main kuch acha kar lu bahut zyada. Right. Yeah, I got it. Yeah.